स्वतःच्या रुग्णांना घेऊन येतात आणि मोठ्या प्रमाणामध्ये त्यांना रिझल्टही आलेला आहे आपल्यासोबत आहेत डॉक्टर जाकीर सर तर सध्याच्याला उन्हाळा खूप मोठ्या प्रमाणामध्ये वाढलेला आहे सध्या छोटे बालक हे मोठ्या प्रमाणामध्ये बिमार पडत आहेत ताप ताप असेल किंवा टॉन्सिक्स असतील सर्दी असेल खोकला असेल या काळामध्ये अपने पालने की पद्धति ने काजी मैं डॉक्टर जाकिर नामदार आमदार पिछले 22 साल से अर्धापुर में प्रैक्टिस कर रहा हूँ और बच्चों के ऊपर एक किताब भी मेरी लिखी हुई है जो हिंदी में है बच्चों की तंदुरुस्ती के अनमोल रास आज हमारे पास जो है हमारा टेम्परेचर जो है बहुत ज़्यादा बढ़ गया है 42 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच पहुँच गया इस उष्णता और धूप की शिद्दत की वजह से आ, बहुत सारी बीमारियां बच्चों में बड़ों में सभी में हम देखते हैं जैसे धूप लग जाती है उल्टियाँ होते हैं लेट्रीन होते हैं फोड़े फुंसियाँ ये मौसम में ज़्यादा आते हैं और धूप में घूमकर आने के बाद ज़्यादातर चक्कर और कमज़ोरी की शिकायत लोग करते हैं डिहाइड्रेशन हो जाता है हमारे बॉडी में से पानी कम होने की वजह से बॉडी के जो सॉल्ट्स हैं वो कम हो जाते हैं बुखार और कुछ खट्टा और ठंडा खाने में आने की वजह से टॉन्सिल्स और गले के दर्द जैसे बीमारियां हो जाती तो इस मौसम में क्या प्रिकॉशंस और क्या सावधानियां हमको लेना चाहिए ऐसे कुछ पॉइंट्स मैं आप आप लोगों के लिए पेश करता हूं सबसे पहले तो धूप कड़क बहुत ज़्यादा है इसलिए धूप में घर से बाहर ना निकले अगर धूप में बाहर निकलना बहुत ज़रूरी हो तो ऐसी सूरत में सर पर कुछ ओढ़ कर कुछ ढाप कर निकले बच्चों को तो इस धूप के मौसम में बिल्कुल बाहर ना निकलने दें गर्मी से बचने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा पानी का इस्तेमाल करें इस गर्मी का एक ही इलाज है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीते रहें दिन भर पानी पीना चाहिए घर से निकलने से पहले और घर वापस आने के बाद पानी का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए बच्चों को अगर बुखार हो जाए और जनरली बुखार तेज़ हो जाता है तो बच्चों को झटके आते हैं तो ऐसी सूरत में ऐसे सिचुएशन में घबराने की कोई ज़रूरत नहीं बच्चों के झटके कॉमन चीज़ है आम चीज़ है ऐसी सूरत में बच्चों का बॉडी टेम्परेचर कम करने के लिए कच्चे कपड़े या गीले कपड़े से उनका उनकी बॉडी को उनके जिसम को पोछते रहें और जल्दी से जल्दी डॉक्टर को दिखाएं खाने पीने में प्रिकॉशंस लेने चाहिए एहतियात करना चाहिए साफ सुथरा पानी पिए नॉर्मल पानी पिए बहुत ठंडा बिल्कुल चिल्ल और फ्रिज का पानी भी इस्तेमाल ना करें पानी अगर गंदा हो खराब हो तो उसकी वजह से टाइफाइड और गैस्ट्रो भी हो सकता है इसलिए साफ सुथरा और अच्छा पानी की इस्तेमाल करें तेज बुखार से बच्चों को झटके आते हैं इसमें घबराने की जरूरत नहीं है इसके अलावा अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए बच्चों की इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए ज्यादा से ज्यादा फ्रूट और फ्रूट के जूस इस्तेमाल करें और बैलेंस डाइट बच्चों को भी देते रहें खुद भी बैलेंस डाइट यूज करते हैं ये कुछ प्रिकॉशंस है जो हमको इस गर्मी के मौसम में लेना चाहिए थैंक यू थैंक यू सर कुछ आर्मी सर तुम्ही तुमचा नंबर देऊ शकता आम्हाला Uh, मजा नंबर अवेलेबल आ है खूब लोग कॉन्टैक्ट करता रि मी कंबर है नाइन एट सिक्स जीरो फोर वन थ्री नाइन डबल सेवन थैंक यू सर सर कभी ही कॉल करा सर तुम्हार हाजिर तत्पर है धन्यवाद सर लाइक करा शेयर करा सब्सक्राइब देन करू